सो गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जॉब रिलेटेड वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करो भाई, सब्सक्राइब करो तभी आएगा मजा। तो आज टोटल 15 जॉब ले गया, 15 जॉब ले गया ऑलरेडी 15 जॉब। अगर जॉब का आपका इंटरेस्टिंग भाई मेरे को क्यों फोन करता है भाई, मैं तो खुद ही पागल हो जाता। देख भाई मैं भी एक दूसरा होटल में जॉब करता हूँ, मैं भी एक दूसरा होटल में जॉब करता करने के बाद होटल में जॉब करता हूँ। मैं भी आप लोग को ना गरीब बंदा है ना, आप लोग का साथ में जॉब के रिलेटेड वीडियो बनाने के लिए मैं उम्मीद रखता हूँ। अच्छा बोलो तो अच्छा ये रखता हूँ आप लोग का। अच्छा जिसका अगर गरीब बंदा मिडिल ईस्ट का जो होता है जॉब ढूंढने का टाइम लगता है तो मेरा चैनल में आएगा ना तो जॉब पड़क से मिल जाएगा भाई। तो वीडियो को ना लाइक तुम लोग बहुत कम दबाते, ये पैसा नहीं जाता रे भाई, कोई मनी उस चीज नहीं आता, कुछ नहीं। लाइक बटन दबाओ यार, शेयर का बटन मार दो जिसके साथ में अगर जॉब ले से। और क्या करना पता है ना, जो चैनल जो सब्सक्राइबर ना सब्सक्राइब को मारो ना भाई, तभी तो आएगा मजा। तो इसका नाम क्या बोला था, तो 16 जॉब है ना उनका नंबर लास्ट में आप लोग पूरा इसकी वीडियो देख के उसी में जाके नंबर मिलेगा, नंबर में फोन करके टनाटन बात करके जॉब को फाइनल कर सकता हूँ। So guys, so let's see. In Bengaluru, Conti cdp salary 25k location. Brookfield assistant bartender salary 15 to 17k location. Lavelle road helpers salary 12k location. Indiranagar JPnagar, Brookfield, Bellendur, Bomanahali, Marathahalli. Electronic City, Sarjapur Road Dishwasher salary 10k location. Bangalore table cleaner salary 10k location. Church Street Barista salary 18k plus SC location. Church Street Steward salary 12k location. Indiranagar SR Steward salary 15k plus SC location. Koramangala Indian Commi 1 salary 17k location. Bengaluru Conti Commi 3 salary 13 to 14k location. Bangalore Chinese Commi 3 salary 13 to 14k location. Bangalore Tandoor Commi 3 salary 13 to 14k location. Bangalore Housekeeping salary 12k location. Bangalore South Indian Chef salary 22 to 24k location. Bangalore Bar Executive salary 20k plus SC location. Koramangala property type pub call 9 billion. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.